हे गाइस, अगर आपको भी ज़ुकाम की वजह से एक पोर्शन में दर्द बहुत है, हैवीनेस बहुत है, तो आपको करना क्या है? जस्ट पुट योर वन हैंड ऑन योर टिप ऑफ योर नोज एंड वन थम इज बैक साइड ऑफ योर, ये उभरा हुआ पार्ट दिख रहा है गर्दन का, यहाँ पर आपको प्रेस करना है 15 सेकेंड के लिए एंड प्रेस लाइक दिस 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Then in another side you can do like this. If you do like this regularly, then definitely your heaviness, your cold pain, that will be gone easily. Thank you.